तेंदुए का डर रोही गंभीर रूप से घायल किसान दहशत में वन विभाग ढीला है किसान नेता मनीष यादव ने तेंदुए को तुरंत कंट्रोल करने की मांग महागांव प्रतिनिधि पिछले दो महीनों से तालुका के बोरी इजारा शिवार में तेंदुए के खुलेआम घूमने से किसान बहुत दहशत में हैं सोमवार सुबह एक घटना सामने आई जिसमे इस इलाके में एक तेंदुए ने एक रोही पर जानलेवा हमला कर दिया इस हमले में रोही गंभीर रूप से घायल हो गई और किसान नेता मनीष यादव वन विभाग की ढीली कार्य प्रणाली पर गुस्सा जताते हुए आक्रामक रुख अपनाया है आखिर हुआ क्या था आज सुबह जब पूर्व जिला परिषद सदस्य परस राम डावरे और अयुब भाई अपने खेतों में गए तो उन्होंने खरबूजे की फसल में एक रोही को खून से लथपथ और गंभीर रूप से घायल हालत में पड़ा देखा तेंदुए ने रात के आसपास रोही पर हमला किया था दोनों के बीच इस भीषण लड़ाई में दोनों ने दो एकड़ कलिंगड़ की फसल को बहुत नुकसान पहुँचाया है घटना की खबर मिलते ही किसान नेता मनीष यादव मौके पर पहुंचे किसानों की आर्थिक कमर टूट गयी कलिंगल बहुत महंगी फसल है तेंदुए और रोही के बीच लड़ाई से फसल को बहुत नुकसान हुआ है किसानों में चिंता है क्योंकि घायल रोही को फसल से हटाते समय और नुकसान होने का डर है मनीष यादव ने गुस्सा जताते हुए कहा या तो जंगली जानवरों पर काबू पाओ नहीं तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हमारी जमीनें एक्वायर कर ले फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को चेतावनी घटना की खबर मिलते ही काली दौलत खान फॉरेस्ट रेंज के फॉरेस्ट ऑफिसर मेशराम फॉरेस्ट ऑफिसर चिरमाडे और उनकी टीम मौके पर पहुंची यादव ने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के सुस्त मैनेजमेंट पर जमकर निशाना साधा किसान अपनी जान हथेली पर रखकर दिन रात खेतों में काम कर रहे हैं जंगली जानवर फसलें बर्बाद कर रहे हैं वहीं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सिर्फ तमाशबीन बना हुआ है तुरंत फसलों का बंचनामा करें और नुकसान का मुआवजा दें नहीं तो मैं सड़कों पर उतर कर कड़ा विरोध शुरू करूंगा यादव ने समय छिपी हुई चेतावनी दी किसानों की रोजी रोटी खेती पर निर्भर है तेंदुए रोही और जंगली सुअरों के उत्पाद के कारण खेती करना मुश्किल हो गया है जंगली जानवरों और किसानों के बीच टकराव अब अपने चरम पर पहुंच गया है मनीष जादव किसान नेता इस समय बड़ी संख्या में किसान मौजूद थे जिनमें पूर्व जैड पी सदस्य परस राम डावरे अयुब भाई अंसार भाई पठान ज्ञानेश्वर राठौर विशाल यादव केशव पवार कुंडलिक डावरे गोपाल यादव रतन पवार शामिल थे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की ओर से फॉरेस्टर चिरमाडे केंद्र फॉरेस्ट गार्ड हगावने ने स्थिति का जायजा लिया आज अयुब खान यांच्या शेतामध्ये रोही या वन्य प्राण्यावर बिबट्याने हल्ला केला व संपूर्ण हा थरार कलिंगड या टरबुजाच्या पिकाच्या प्लॉटमध्ये झालेला आहे कलिंगडचं पीक हे अत्यंत महागड असतं त्याच्यावरचं उत्पादनावरचा येणारा खर्च सुद्धा खूप महाग असतं तूर असेल कलिंगड असेल या सध्या पिकांवर या रोहींचा फार मोठा उपद्रवी मूल्य चाललेला आहे आणि या बिबट्याच्या हल्ल्यामध्ये हा रोई अत्यंत जखमी झालेला आहे वन विभागाच्या लोकांनी इथं स्पॉट व्हिजिट केलेली आहे मी अरे एक मिनिट थोडा व्हायलन्स करू नका मिनिट मोठ्या चॅनलला जाते वन्यजीवाच्या हल्ल्यात काल रात्री आयुबभाई यांच्या कलिंगड या पिकाच्या शेतामध्ये मोठा थरार झाला बिबट्याने या वन्यजीवावर हल्ला करून त्याला गंभीर जखमी केले असून या बोरी इजारा परिसरामध्ये मोठ्या प्रमाणावर वन्यजीवाचा वावर आहे दुर्दैवाने आहे वन विभाग या प्राण्यांचा बंदोबस्त करण्यामध्ये पूर्णतः अपयशी आहे होणारं नुकसान हे लाखात असते आणि मिळणारी मदत ही हजारात असते शेतकऱ्यांनी जगावं कसं हा यक्ष प्रश्न शेतकऱ्यांसमोर आहे जगण्याची उमेद गमावून बसलेल्या शेतकऱ्यांना वनविभागाने एक शाश्वत धोरण घेऊन राज्य शासनाने देखील पीक संरक्षण कायदा अस्तित्वात आणून या शेतकऱ्यांना दिलासा द्यावा अन्यथा शेती सोडून आम्हाला स्वतःला स्थलांतरित करून घ्यावं लागेल नाहीतर आमची विनंती अशी आहे वन विभागाकडे की ह्या जमीन वन विभागांनी संपादित करून घ्यावा कारण शेती करणं आता हातबट्ट्याचा विषय नाही गंभीर से घायल किसान दहशत में वन विभाग ढीला है किसान नेता मनीष यादव ने तेंदुए को तुरंत कंट्रोल करने की मांग महागांव प्रतिनिधि पिछले दो महीनों से तालुका के बोरी इजारा शिवार में तेंदुए के खुलेआम घूमने से किसान बहुत दहशत में हैं सोमवार सुबह एक घटना सामने आई जिसमे इस इलाके में एक तेंदुए ने एक रोही नील पर जानलेवा हमला कर दिया इस हमले में रोही गंभीर रूप से घायल हो गयी और किसान नेता मनीष यादव वन विभाग की ढीली कार्य प्रणाली आरोप गुस्सा जताते हुए आक्रामक रुख अपनाया है आखिर हुआ क्या था आज सुबह जब पूर्व जिला परिषद सदस्य परस राम डावरे और अयुब भाई अपने खेतों में गए तो उन्होंने खरबूजे की फसल में एक रोही को खून ऐसी लतपथ और गंभीर रूप से घायल हालत में पड़ा देखा तेंदुए ने रात के आसपास रोही पर हमला किया था दोनों के बीच इस भीषण लड़ाई में दोनों ने दो एकड़ कलिंगड़ की फसल को बहुत नुकसान पहुँचाया है घटना की खबर मिलते ही किसान नेता मनीष यादव मौके पर पहुंचे किसानों की आर्थिक कमर टूट गयी कलिंगड़ बहुत महंगी फसल है तेंदुए और रोही के बीच लड़ाई से फसल को बहुत नुकसान हुआ है किसानों में चिंता है क्योंकि घायल रोही को फसल से हटाते समय और नुकसान होने का डर है मनीष यादव ने गुस्सा जताते हुए कहा या तो जंगली जानवरों पर काबू पाओ नहीं तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हमारी जमीने एक्वायर कर ले फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को चेतावनी घटना की खबर मिलते ही काली दौलत खान फॉरेस्ट रेंज के फॉरेस्ट ऑफिसर मेशराम फॉरेस्ट ऑफिसर चिरमाडे और उनकी टीम मौके पर पहुंची यादव ने फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के सुस्त मैनेजमेंट पर जमकर निशाना साधा किसान अपनी जान हथेली पर रखकर दिन रात खेतों में काम कर रहे हैं जंगली जानवर फसलें बर्बाद कर रहे हैं वहीं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट सिर्फ तमाशबीन बना हुआ है तुरंत फसलों का बंचनामा करें और नुकसान का मुआवजा दें नहीं तो मैं सड़कों पर उतर कर कड़ा विरोध शुरू करूंगा यादव ने समय छिपी हुई चेतावनी दी किसानों की रोजी रोटी खेती पर निर्भर है तेंदुए रोही और जंगली सुअरों के उत्पाद के कारण खेती करना मुश्किल हो गया है जंगली जानवरों और किसानों के बीच टकराव अब अपने चरम पर पहुंच गया है मनीष जादव किसान नेता इस समय बड़ी संख्या में किसान मौजूद थे जिनमें पूर्व जेड पी सदस्य परस राम डावरे अयुब भाई अंसार भाई पठान ज्ञानेश्वर राठौड़ विशाल यादव केशव पवार कुंडलिक डावरे गोपाल यादव रतन पवार शामिल थे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की ओर से फॉरेस्टर चिरमाडे केंद्र फॉरेस्ट गार्ड हगावने ने स्थिति का जायजा लिया आज अयुब खान यांच्या शेतामध्ये या वन्य प्राण्यावर बिबट्याने हल्ला केला व संपूर्ण हा थरार कलिंगड या टरबुजाच्या पिकाच्या प्लॉटमध्ये झालेला आहे कलिंगडचं पीक हे अत्यंत महागडं असतं त्याच्यावरचं उत्पादनावरचा येणारा खर्चसुद्धा खूप महाग असतं तूर असेल कलिंगड असेल या सध्या पिकांवर या रोहींचा फार मोठा उपद्रवी मूल्य चाललेला आहे आणि या बिबट्याच्या हल्ल्यामध्ये हा रोही अत्यंत जखमी झालेला आहे वन विभागाच्या लोकांनी इथं स्पॉट व्हिजिट केलेली आहे मी अरे एक मिनिट थोडा नका एक मिनिट मोठ्या चॅनलला जाते वन्यजीवाच्या हल्ल्यात काल रात्री आयुबभाई यांच्या कलिंगड या पिकाच्या शेतामध्ये मोठा थरार झाला बिबट्याने या वन्यजीवावर हल्ला करून त्याला गंभीर जखमी केले असून या बोरी इजारा परिसरामध्ये मोठ्या प्रमाणावर वन्यजीवाचा वावर आहे दुर्दैवाने आहे वनविभाग या प्राण्यांचा बंदोबस्त करण्यामध्ये पूर्णतः अपयशी आहे होणारं नुकसान हे लाखात असते आणि मिळणारी मदत ही हजारात असते शेतकऱ्यांनी जगावं कसं हा यक्ष प्रश्न शेतकऱ्यांसमोर आहे जगण्याची उमेद गमावून बसलेल्या शेतकऱ्यांना वनविभागाने एक शाश्वत धोरण घेऊन राज्य शासनाने देखील पीक संरक्षण कायदा अस्तित्वात आणून या शेतकऱ्यांना दिलासा द्यावा अन्यथा शेती सोडून आम्हाला स्वतःला स्थलांतरित करून घ्यावं लागेल नाहीतर आमची विनंती अशी आहे वन विभागाकडे की ह्या जमिनीच वन विभागांनी संपादित करून घ्यावा कारण शेती करणं आता हातबट्ट्याचा विषय नाही